तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? मेरा नाम है इम्तियाज और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल टेक्नोज बाइक व्लॉग। तो आज मेरे पास हीरो की HF डिलक्स बाइक है और इस बाइक में सफ़ेद धुएं की प्रॉब्लम है, साइलेंसर से धुआं निकल रहा है। तो मैं सबसे पहले आप लोगों को बाइक स्टार्ट करता हूँ। बाइक हमारी स्टार्ट हो गई। अब साइलेंसर में से धुआं आप लोग चेक करो, देखो कितना ज़्यादा निकल रहा है। देखो मैं रेस दे रहा हूँ और धुआं आप लोग देखो बहुत ज़्यादा धुआं निकल रहा है। तो इससे प्रॉब्लम हमारी ये हो रही है, देखो धुआं चेक करो पहले आप लोग। तो इससे हमारी ये प्रॉब्लम हो रही, बाइक का एवरेज बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और वाइट स्मोक जो प्रॉब्लम कर रही है उसे बंद करना है। और इसका जो साउंड है, साउंड आप लोगों को सुनाता हूँ मैं। अब साउंड देखो, नॉकिंग की आवाज़ आ रही होगी, नॉकिंग की। इस साइड में आके दिखाता हूँ, टाइमिंग चैन और नॉकिंग की आवाज़ देखो। टाइमिंग चैन की हल्की है और नॉकिंग की आवाज़ टक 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 जो मार रहा है वो पिस्टन है। तो हमारी जो आवाज़ है, ये जो नॉकिंग की आ रही है, इससे हमको ये मालूम पड़ रहा है कि इसका जो पिस्टन है, पिस्टन ख़राब है। बाकी इसका हाफ इंजन हमने खोल दिया, ये देखो हाफ इंजन खोल दिया। इसकी क्रैंक चेक कर लेते हैं, क्रैंक ख़राब है या नहीं। तो इसकी क्रैंक बिल्कुल सही है, क्रैंक में कोई भी इशू नहीं है, मतलब कोई भी प्रॉब्लम नहीं है क्रैंक में। इसकी जो टाइमिंग चैन ये है, तो टाइमिंग चैन हम नहीं डालेंगे, बाकी आप लोगों को बताऊंगा मैं। देखो इसकी आवाज़ भी आ रही थी और नॉकिंग की आवाज़ जो थी वो पिस्टन की थी। तो हमारा पिस्टन ख़राब होता है तो हमारी नॉकिंग की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। बाकी ये हमारा पिस्टन देखो, पिस्टन में एक जरा से भी दाग आप लोगों को दिख नहीं रहा होगा, ये देखो दोनों साइड में। बट इसे हमको नया डालना पड़ेगा, रीबोर करना पड़ेगा पिस्टन को। क्यों? क्योंकि इसमें नॉकिंग की आवाज़ जो आ गई है वो आवाज़ हमें बंद करने के लिए नया पिस्टन चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारा पिस्टन है, पहली बार शायद खुली है ये बाइक मेरे पास। तो इसका जो नंबर है वो मेरे को लग रहा है 0 ही नंबर है। बाकी देखेंगे जब हम बोर कराएंगे वहाँ पे माप करेंगे, इसकी नापेंगे, देखेंगे कितने नंबर इसमें पिस्टन बैठता है। तो कौन सा पिस्टन डालूंगा मैं ये भी आगे आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले ये हमारा पिस्टन होगा जो चेंज करना है। ये हमारा ब्लॉक किट होगा, सिलेंडर किट, यानी हमारी सिलेंडर किट में नया पिस्टन पड़ेगा। और ये हमारी केम साफ्ट है, केम साफ्ट की दोनों जो बैरिंग है बिल्कुल सही है। केम साफ्ट हमारा ये है, इसकी जो बैरिंग है दोनों सही है बैरिंग। तो केम साफ्ट में कोई प्रॉब्लम भी नहीं। यहाँ पे भी आप लोग देखो ज़रा से भी कटी हुई नहीं है। तो हमको केम साफ्ट में कोई काम नहीं करना पड़ेगा। बाकी इसका सारा सामान यहाँ पे रखा हुआ है। इसका जो हेड है, हेड ये है, कंप्लीट हेड खोल दिया। इसके जो रॉकर हैं दोनों, सॉरी जो हमारे वाल हैं दोनों वाल हमको नए डालना है, वाल हमको चेंज करना पड़ेगा। तो वाल ये रहे दोनों, वाल की हालत दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये हमारे वाल हैं। अगर हमारे वाल ख़राब हैं तो हमारी बाइक का एवरेज कोई सेट ही नहीं कर सकता। अगर ये 2 वाल ख़राब हैं तो ये वाल हम नए डालेंगे, क्योंकि ये वाल दोनों ख़राब हो चुके हैं। तो ये वाल हो गए हमारे। और यहाँ पे हमारा स्पार्क प्लग जो है वो बॉस का ओरिजिनल पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गंदा है, एवरेज भी आप लोग देखो एक जरा से भी नहीं दे रही है एवरेज। तो ये प्लग तो ओरिजिनल है, प्लग चेंज नहीं करेंगे, इसे ही क्लीन करके लगाएंगे, फालतू का खर्चा नहीं बढ़ाएंगे। बाकी ये इसकी जो रॉकर है, रॉकर बिल्कुल सही है, रॉकर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं नज़र आ रही है, रॉकर भी दोनों सही हैं। बाकी सारा सामान जो हमारा यहाँ पे रखा हुआ है ये, और इसके जो वाल सील होती हैं, ये वाल डालेंगे तो वाल सील नई हमको डालना पड़ता है। तो नई वाल सील भी ये पड़ेगी इसमें। अगर इसका क्रैंक में प्रॉब्लम होती तो फुल इंजन हमको खोलना पड़ जाता, बाकी फुल इंजन नहीं खोलना पड़ा। बाकी ये हमारे 4 लॉक जो हैं वो हमारे हेड के हैं, ये वाल के 4 लॉक, इनको बहुत संभाल के रखना पड़ता है। बाकी यहाँ पे सारा सामान हमारा रखा हुआ है। आप लोगों को मैंने बता दिया क्या क्या इसमें चेंज होने वाला है। और जिसकी टाइमिंग चैन और क्रैंक, टाइमिंग चैन 2 महीने पहले पड़ी थी, नई टाइमिंग चैन है। बट हम क्या करेंगे, 100-150 रुपये के लिए टाइमिंग चैन को नहीं रोकेंगे, टाइमिंग चैन नई डाल देंगे इसमें। 2 महीने पहले पड़ी हुई है तो क्या हुआ, बट इसमें आवाज़ आ रही थी, आप लोगों ने सुना, इसमें छन छन की आवाज़ आ रही थी। तो टाइमिंग चैन नहीं पड़ेगी, क्रैंक हमारा नया नहीं पड़ेगा, क्रैंक में कोई भी प्ले नहीं है, क्रैंक बिल्कुल सही। तो इसका हाफ इंजन का फुल काम होने वाला है। तो और इसका जो पिकअप से लेके प्रॉब्लम कोई भी नहीं है, पिकअप प्रॉपर है। इसकी जो क्लच प्लेटें हैं, क्लच प्लेटें बिल्कुल सही हैं। और जो भी इसमें इंजन ऑयल है वो भी नया पड़ेगा। बाकी पिस्टन कौन से कंपनी का डाल रहा हूँ और इसकी जो वाल है वो कौन सी कंपनी का डालूंगा, ये आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में मालूम पड़ जाएगा। जब मैं इसका इंजन फिटिंग करूँगा उसकी वीडियो आप लोगों को बना के दे दूँगा कि हमने इसमें क्या क्या इसमें लगाया है। बाकी ये वीडियो कैसी रही आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताना। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो मिलते हैं किसी नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो। अभी आप लोगों को एक जानकारी मुझे और देनी है,
ये जो वाइट स्मोक कर रही है, बाइक धुआं मार रही है, ये क्यों मार रही है? तो हमारी डायरेक्ट कस्टमर से बात हुई है। क्या बात हुई मैं आप लोगों को बताता हूँ। बाइक में इंजन ऑयल डलवाया था 2 महीने पहले, और जब से इंजन ऑयल डाला है, जब से बाइक का धुआं निकलना स्टार्ट हो गया है। तो इससे हमको ये पता चल गया कि इसमें जो इंजन ऑयल पड़ा था वो लोकल पड़ा था। काफ़ी ज़्यादा जो आजकल मार्केट में लोकल तेल मिलते हैं, तो आप लोगों को ये चीज़ नहीं करवाना है। 100-200 के लिए लोकल तेल इंजन में मत डलवाना, इससे आप लोगों की के इंजन की प्रॉब्लम बढ़ सकती है, आप लोगों का खर्चा भी ज़्यादा हो सकता है। तो इंजन ऑयल कभी भी लोकल आप लोगों को नहीं यूज करना है, इंजन ऑयल यूज करना है ओरिजिनल ही इंजन में इंजन ऑयल डालना। तो आप लोगों को सारी जानकारी मिल गई होगी कि किस वजह से हमको इंजन खोलना पड़ा। बाकी ये वीडियो को करते हैं एंड, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।